ये दीद बार बार कैसे भाई अभी तक तो मुकदमा हमारे घर में मतलब नोटिस आए नहीं उस चीज़ का, लेकिन अभी मुकदमा दर्ज हो गए तो वहाँ पे मुकदमा में जगह ऐसी नहीं बोल रहे हैं सरस्वती बहन पे मुकदमा दर्ज है। हम इसलिए मजबूर हो गए हैं रोड पे बैठने के लिए, क्योंकि हम पिछले 47 दिन से यहाँ पे लोकतांत्रिक ढंग से आंदोलन कर रहे हैं। 2 बार हम सीमाओं चले गए हैं, कई बार आप लोगों को पता होगा हम शहर में भी आंदोलन रैली निकाल चुके हैं। यदि सरकार नहीं सुनेगी तो हमारे पास एक ही विकल्प है कि हम रोड पे बैठ जाएँ, क्योंकि हम अपनी मर्जी से नहीं बैठ रहे रोड पे, ये सरकारों की कमी के कारण हम रोड पे बैठ रहे हैं। तो सरकार नहीं सुनेगी तो रोड पे बैठने के लिए मजबूर हो जाएंगे। लेकिन मुकदमा का कोई वो नहीं बनता है, क्योंकि आपको भी पता है कि वन वे जारी था भाई, और हम चाहते हैं कि मुकदमा वापस लिया जाए हमारी महिलाओं से। आगे कैसे रहेगा? तो भाई अभी हम कल हम पौड़ी में एक रैली भी किया, हमने अपने पौड़ी के विधायक को उनके ऑफिस से बाहर भी बुलाया, और एडीएम साहब को भी हमने नोटिस भेजा है, सॉरी क्षमा चाहते हैं, ये ज्ञापन सौंपा है। एंड हम पूरे प्रदेश में इस विषय में आंदोलन करेंगे, लोगों को जागरूक करेंगे। पूरे प्रदेश के लोग हमारे साथ खड़े हैं, और फिर हम 20 मई से पहले कुछ बड़ा आंदोलन करेंगे। ये तो उससे कोई कुछ नहीं बन सकती है, बनता है भाई। ये भाई पौड़ी से हमेशा आते हैं, देख सकते हो आप लोग। आज धरने का 47वां दिन है, 47वां दिन। वो कैसे निकलेंगे? वो तो ऊपर से उन्होंने बोला हमें, मैंने बोला भाई ये तो नाम करने के लिए गए थे, और आज यहाँ पे हमारा 47वां दिन का धरना प्रदर्शन है। यह धरना प्रदर्शन पूरे राज्य, पूरे समाज, पूरे देश में चल रहे डकैती, मारकाट का शोषण, अपमान का खिलाफत में है। इस धरने पे राज्य सरकार और केंद्र सरकार की पहली नजर बनी हुई है। मैं कल और आज के कुछ बातें आपके सामने समझ रख देती हूँ। कल हम यहाँ पे धरना प्रदर्शन में नहीं थे, तो सुनने में आया है कि प्रशासन से कोई आदमी आए थे और उन्होंने हमारी महिलाओं को डराया, बोला कि आप 30 लोगों पे मुकदमा दर्ज होता है, जिससे हमारी महिलाएं, हालांकि बहुत सी महिलाएं घबरा दे रही है। उनका जुनून सातों आसमान पे है। मैं इस जुनून के लिए आपको सतत नमन करती हूँ। हमें पता है तारीफ रहे आप जुनून के लिए, लेकिन वो भी महिलाएं कर रही है। उनसे हमारा निवेदन है, आप डरिएगा नहीं, हम पे किसी भी प्रकार का मुकदमा नहीं बनता है, क्योंकि वन वे चल रहा था। मैं 18 तारीख की बात करूँ तो 18 तारीख सीएम गांधी का सरकार निकालने के लिए स्वयं प्रशासन ने अपनी गाड़ी हमारे आगे लगा दी थी। वह गाड़ी का वीडियो भी पूरे सोशल मीडिया पे हमारे पास भी है। और जो 30 तारीख को हमने कीर्तिनगर में धरना दिया था, तो वहाँ हमने कीर्तिनगर प्रशासन की वजह से धरना दिया, क्योंकि हम अपनी शांतिपूर्वक रैली निकाल रहे थे। हालांकि हमने धमकी जरूर दी थी, चेतावनी जरूर दी थी कि हम रोड जाम करेंगे, लेकिन हम रोड जाम के मूड में नहीं थे। प्रशासन ने हमें रोड पे जो रैली थी हमारी, जबकि हमने परमिशन भी ले रखा था दोनों जगह से, श्रीनगर
हुआ था तो हम पे किसी भी प्रकार का रोड जाम का या मार्ग अवरोध का हम पे मुकदमा हो रहा है। तो मंत्री भाई कान खोलकर सुन लो, आपको हम श्रीनगर में टिकने नहीं देंगे। जब आप लोगों की रैली होती है, जब आप लोगों का बड़े बड़े चुनाव प्रचार होते हैं, तब 3-3 घंटे तक हमने एम्बुलेंस भी रुकती हुई देखा है, एम्बुलेंस में हमने मरीजों को कटते हुए देखा है। तुम्हारे पास सबके खिलाफ सबूत है, हम कोर्ट में सबूत पेश करेंगे। हम निचले अदालत में नहीं जाएंगे। यदि हमारे ऊपर किसी भी प्रकार का मुकदमा दर्ज होगा, हमारे पास सभी प्रकार के एविडेंस सबूत है। हम अपने यहाँ के प्रशासन के खिलाफत में, शासन के खिलाफत में, स्थानीय विधायक के खिलाफत में और जो भी हमारा दोषी है उनके खिलाफत में हम कोर्ट का दरवाजा खटखटा आएंगे। यदि कोर्ट हमारी नहीं सुनेगा तो फिर इस देश में और पार का युद्ध होगा। इस समय और मैं महिलाओं से यहाँ कहना चाहूंगी, मेरी बहनों, इस क्रूर परिवेश में आपकी पीड़ा सुनने वाला कोई नहीं है। यह बात आपको स्वीकार करनी होगी। यही सत्य है कि जब तक महिलाओं ने अपनी न्याय सुरक्षा अधिकारों की लड़ाई स्वयं नहीं लड़ी, आपको आपका अधिकार देने वाला कोई नहीं है। अन्यथा पिछले 47 दिनों से आप लोग धरना प्रदर्शन में बैठे हुए हो। आप हमें बताइएगा कि 70 विधायकों ने धरना की बात कर रही हूँ मैं, हालांकि हम 2 विधायकों से मिल चुके हैं, लेकिन 70 विधायकों ने एक भी विधायक को हमारा धरना स्थल पर आया। यदि हमारे पक्ष में है तो कितने विधायक धरना स्थल पर आए, यदि विपक्ष हमारे है तो जो जीते पक्ष के विधायक हैं वो कितने तुम्हारे धरने स्थल पर आए। यदि तुम्हारे जात, तुम्हारे धर्म, तुम्हारे परिवार, तुम्हारे समाज के लोग तुम्हारे पक्ष में है तो एक भी व्यक्ति को बताइएगा जो आपके धरने स्थल में आया होगा। इससे पता चलता है कि इस देश के मातृशक्ति का सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है, यूज एंड थ्रो किया जाता है। दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि जब इस देश की मां बहन बेटी का बलात्कार होता है उसके लिए राजनीतिक इस्तेमाल किया जाता है। आप लोगों ने नैनीताल में देखा होगा, एक हमारी बेटी के साथ 72 साल का पापी बलात्कारी उस्मान ने बलात्कार किया, तो उस बेटी के पक्ष में एक और बेटी को बलात्कार करने की धमकी दी गई। बताइएगा तुम क्या बचा रहे हो, तुम क्या संदेश देना चाहते हो कि मतलब तुम बलात्कार के उसमें बलात्कार दोगे, क्या करोगे? ऐसे में नुकसान तो महिलाओं का ही होगा ना, क्या यही हमारी मानसिकता है ना? तो इस देश में महिलाओं के बलात्कार के भी राजनीतिक रोटियां सेकी जा रही हैं, सिलेक्टिव मुद्दे उठाए जा रहे हैं। हमें इसका बहुत ज्यादा खेद है। इसलिए मैं माता शक्ति से कहना चाहूंगी, आप ही अपने आप को बचा सकते हो। एक गीत छोड़ जी किस हो ये कविता कि उठो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अपना नहीं आएगा वो भी ना आएंगे, है ना? अपनी चीर हरण स्वयं बचा लो, अपना चीर तुम्हारे गोविंद अब नहीं आएंगे। तुम्हें स्वयं ही अपने अस्तित्व को बचाना होगा, अपनी अस्मिता को बचाना होगा, अपने अधिकारों को छीन कर लेना होगा। और हम भी देखते हैं कि कौन तुम्हें तुम्हारा अधिकार नहीं देते। मैं तो कह रही हूँ, इस मन से, खुले मन से कह रही हूँ कि मेरे उत्तराखंड वासी, मेरे मातृशक्ति सिर्फ 1 हफ्ता के लिए मेरे साथ खड़े हो जाए। हम प्रत्येक पदों से काम न करने वालों को सड़क पर घसीट कर लाएंगे और उनको उनकी जिम्मेदारी तय कराएंगे, उनको मजबूर कर देंगे जनता के काम करने के लिए। लेकिन दुर्भाग्य देखिएगा, हमारे लोगों को लगता है कि हमारा काम सिर्फ वोट देना है, हमारा काम सिर्फ उनके ऊपर फूलमाला पड़ना। किस बात की फूलमाला पड़ाए हमने वो क्या कारगिल का युद्ध क्या है, क्या वो चाइना का युद्ध क्या है, क्या वो गोल्ड मेडल लेके आए हैं? क्या हम अपने नेताओं को किस बात की फूलमाला पहनाए? क्या किया हमारे नेताओं ने? यदि किया होता तो हमें पिछले 47 दिन तक इस धरने स्थल पर बैठना पड़ता। दुर्भाग्य देखिएगा कि मुझे सूत्रों के हवाले से और अपने शासन प्रशासन के रवैये को देख करके पता पर चला है कि शासन प्रशासन जो है हमारे गरीब पीड़ित सीबीआई एजेंट के खिलाफत में केस करने वाले थे। तो हम इस केस में घुसे, हम इस मामले में घुसे कि हमने उनसे पूछा कि सीटी की बात भी छोड़ेगा, डकैत की बात भी छोड़ेगा, आप बताइएगा कि आपकी 300 डकैतों के मामले में आपकी क्या भूमिका है? आपने परमिशन क्यों किया? आपने मॉनिटरिंग क्यों नहीं की? आपके नाक के नीचे इतना भारी भरकम उड़ाना कैसे हो गया? तब जाकर उनको आपको चलाने आए। ये गलती तो सीटी की नहीं थी, गलती तो हमारी थी। हमने परमिशन नहीं देना था, हमने मॉनिटरिंग करनी थी, हमने भागने नहीं देना था, और अब हमने कठोर कार्रवाई करके अपने लोगों का पैसा उन्हें सम्मान से वापस देना था। तो उनको आप ना वो छूटे बन रहे ना घूटे बन रहे, वो कहाँ दूर लगे होते, लेकिन वो छूट सकता और घूट सकता। तो हम चाह रहे ना, अभी भी आप हमारे द्वारा चुने गए सरकार हो, अभी भी हम
आपके हित की बात करेंगे कि आप इमरजेंसी फंड बनाएगा, आपातकालीन इन लोगों को आर्थिक जो संकट है उसे बाहर निकालेगा, आप भी फ्री और हम भी फ्री। तो आशा उम्मीद करती हूँ कि हमारे मुख्यमंत्री जी, हमारे सहकारिता मंत्री जी, हमारे गृह मंत्रालय जी, सभी लोग इस विषय में संज्ञान लेंगे और अविलंब हम लोगों का पैसा सम्मान सहित वापस देंगे। अन्यथा मैंने फिर से कह दिया है कि ये मातृशक्ति है, ये ना अपने डकैतों को बख्शेगी, ना अपने उम्मीदवारों को बख्शेगी, ना ही सिलेक्टिव लोगों को चुनने वालों को बख्शेगी, और ना ही बलात्कार को बख्शेगी। अब हम किसी को भी नहीं बख्शेंगे। हम आर पार की लड़ाई में है। 7 दिन का समय है आपके पास, 6 दिन है आपके भाई का 6 दिन का समय है, 1 दिन बीत चुका है। तो आशा उम्मीद करती हूँ आप लोग जागरूक होंगे। जिस मातृशक्ति ने आपको ऊपर पद में बिठाया है, आपको जन्म दिया है, आप उस मातृशक्ति के संदर्भ में काम करेंगे। और एक बड़ी बात है कि बहुत महत्वपूर्ण हो कि काफ में लगा धार्मिक संगठन के नाटक में नारे उठ जाते, तो आप लोगों ने देखा होगा कि कल से नारे उठने शुरू हो गए हैं। मैं राजनीति में कर रहे हैं बोला कि धार्मिक स्थलों पे जो है नारे नहीं होने चाहिए। धार्मिक स्थलों में तुम्हारे वीआईपी में तक वोट लेने चाहिए। धार्मिक स्थलों में कान खोल के सुन लो। जे दिमाग में सवाल पैदा नहीं होना ना, तुम दिमाग में सवाल सुन लो। क्यों भाई, क्यों नहीं हो सकता? तुम्हारे आविष्कार के खिलाफ में हम हर जगह नारा लगाएंगे। तुम्हारे यहाँ धार्मिक स्थलों में वीआईपी कल्चर हो सकता है ना? धार्मिक स्थलों में तुम नेता बड़े बड़े भाषण दे सकते हो, धार्मिक स्थलों में नेताओं के ऊपर फोन वाला बना सकते हैं। और हमारे लोगों के साथ अब व्यवस्था हो रही है वहाँ पे, वो क्यों नहीं आवाज उठा सकते? तो मैं अपने चारों धामों में सभी शिवरात्रि भाई से कहना चाहूंगी, यदि तुम्हारे लिए व्यवस्था हो रही है, शासन प्रशासन तुम्हारे साथ दुर्व्यवहार कर रहा है, तो आपका अधिकार है कि आप वहाँ से आवाज उठाएं और शासन प्रशासन का मुर्दा जब तक वो तुम्हारी मदद नहीं कर देते। मैं कहती हूँ जो हम देना चाहते हैं तो उनके दिमाग में यह सवाल बैठ जाएगा और सोचेंगे यार बात से कि जब नेता होता तो अक्ल लेने का नाम खल बता जी नेता काम छो संसद में बैठना, अरे धार्मिक काम छो मंदिर में बैठना, नेता जाना मंदिर में और धार्मिक जाना संसद में। तो जब तुम्हें उल्ट संकट जाएगा, जब तुम्हारी मत उल्ट होएगी तो क्या बोलता मोड़ पढ़े लिखे लोगों को संसद में बैठना चाहिए, है ना? और जो धार्मिक लोग उन्होंने मंदिर में बैठना चाहिए था, तभी तो कुछ होता है ना? तो जो मंदिर धर्मगुरु संसद में जाओ कि संसद में वो संसद में मंत्र पढ़ेगा तो नहीं होने यार, या नमाज पढ़ के नहीं होना। वहाँ पे नीति बनाई जाएगी, नियम बनाया जाएगा, कानून बनाया जाएगा, बजट पास होंगे, मुद्दों का समाधान होगा, वहाँ पे चर्चा होगी विषय में, है ना? और मंदिर में सिर्फ पूजा होगी। आज तक इन्होंने महिलाओं को बेवकूफ बनाया है, सिर्फ और सिर्फ चुनाव में ही घुमाया है उन्हें। बिल्कुल आप हमारे साथ प्रचार में आओ, क्योंकि हमारे जितने भी जेंट्स लोग होते हैं, युवा शक्ति होती है, उनके पास टाइम नहीं है। आप लोग यहाँ पे हमारे साथ आओ और ये झंडे वंडे उठा के 4-5 घंटे का आप लोग यहाँ पे हमारे साथ में प्रचार करो। उस टाइम ना हमारे मंत्री संतों का प्रोटोकॉल होता है, बिल्कुल, और ना ही उनको कोई दिक्कत होती महिलाओं की।